दूद सेहत के लिए कितना पोश्टिक और फायदेमंद है यह हमें सायद आपको बताने की ज़रूरत नहीं है बच्चों के विकास और हट्डियों की मजबूती के लिए दूद बहुत फायदेमंद होता है हाला कि बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो बिना कोई बहाना बना या नकरे किये दूद पीते हैं हाला कि हम खुद इस बास से इंकार नहीं कर सकते कि दूद का स्वाद इतना स्वादिष्ट नहीं होता कि इसे चाओ से पिया जा सके यही वज़ा है कि लोगों ने दूद को स्वाधिष्ट बनाने के लिए तरह तरह के तरीके और रेसेपे ढूंड निकाली है ताकि दूद का स्वाध बहतर किया जा सके ऐसे में कई व्यन्यान है जो दूद को अधिक पोस्टिक बनाते हैं तो आज के इस वीडियो में हम आपको चार ऐसे मिल्क ड्रिंक के बारे में बताएंगे जिनने आपको जरूर ट्राइ करना चाहिए लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले में एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप सचे भारती हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं दूद सबसे अधिक पोसक तत्वों से भरपूर पेया पदार्थ है जो हमारे स्वास्त के लिए बहुत अच्छा होता है दूद से वने ड्रिंक्स में केलसियम, फासफोरस, बिटामिन सी, बिटामिन बी, पोटेसियम और बिटामिन डी जैसे आवस्यक पोसक तत्वों होते 1. एरान यह ड्रिंक कोलम्बिया के वेले डेल, काका के जुमंडी में लोग पिर्य है, कोलाडो आमतोर पर केला, इस्ट्रोवेरी और कीवी जैसे ताजे फलो का उप्योग करके तयार किया जाता है, इसमें कोलम्बियन बिलेक बेरी से बने दूद और सीरप होते हैं, इसका सेवन कर पर आपको फलो का स्वाद और गाड़ी मलाई का मज़दार स्वाद मिलेगा, बारत और अन्य देसों में लसी बहुत ही मस्फूर पेया है, इसमें केलसिम की मातरा अधिक होती है, यह आपकी हड्डियों को मजबूत और दांतों को स्वस्त रखने में मददगार होती है, य यह एक प्रोवायोटिक ड्रिंक भी है, जिसे मीठे या नमकीन अपनी इच्छे अनुसार बनाया जा सकता है, इसे बनाने के लिए दही, थोड़ा पानी और टेस्ट के मुताबिक मसाला मिला लें, बहुत से लोग इसमें आम या इस्ट्रोवेरी जैसे फल भी मिला कर पीते लिकुवार्डो पोस्टिक गुणों से भरपूर होता है, इसे नास्ते के वक्त पीने से आपका सरीर दिन वर एक्टिव रहेगा, तो दोस्तों यह थे दूश से वने चार सूपर टेस्टी ड्रिंक, यह ड्रिंक्स आपको कैसे लेगे, नीचे कमेंट करके हमें जरू बतान और अगर आपने इन में से किसी भी ड्रिंक को पिया है, तो कमेंट में उस ड्रिंक का नाम लिखना ना भूलें, तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल लखें, जै हिंद जै भारत, थैंक्यू